अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मैं शाजी रहमान आपका होस्ट दोस्तों आज मैं आपको सिखाऊंगा कि किस तरह आप खैबर पख्तूनख्वा पब्लिक सर्विस कमीशन की वेबसाइट पर अपनी ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं यानी आप इस वेबसाइट पे किस तरह से किसी भी जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप दोस्तों से दरख्वास्त करता हूँ कि जिन दोस्तों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन भी दबाइए ताकि आइंदा आने वाली अच्छी अच्छी वीडियोस आप तक बसानी पहुँच सके तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों मैंने आपके सामने एक जो के पी पी एस सी का वेबसाइट है वो उसको ओपन किया हुआ है आपने इसको ओपन करने के लिए अपने गूगल क्रोम ब्राउज़र में लिखना है डब्ल्यू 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 डॉट के पी पी एस सी डॉट जी ओ वी डॉट पी के दोस्तों इसको टाइप करने के बाद आपके सामने इस तरह का एक पेज खुल जाएगा आ, तो आपने क्या करना है आपने इस पेज में आ, यहाँ पर जो लिखा हुआ है अप्लाई ऑनलाइन तो आपने इस बटन पे क्लिक करना है जिस तरह जैसे ही आप इस बटन पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का एक पेज ओपन हो जाएगा दोस्तों आपने यहाँ क्या करना है आपने यहाँ पहले इस यहाँ पर अपना साइन अप बनाना है यानी आपने अपनी जो रजिस्ट्रेशन है वो इस वेबसाइट पे करनी है तो दोस्तों आपने यहाँ क्या आपने यहाँ अपने आपने यहाँ अपना नाम लिखना है यहाँ आपने अपना ज़िला सेलेक्ट करना है यानी आप पुतनख्वा के किसी भी ज़िले से आपका तल्लु हो वो आप यहाँ सेलेक्ट करते हैं सेलेक्ट कर सकते हैं मैं यहाँ बुनैर सेलेक्ट करता हूँ इसके बाद आपने यहाँ आपने अपना शनाख्ती कार्ड नंबर लिखना है तो दोस्तों यहाँ आप अपना शनाख्ती कार्ड नंबर लिख सकते हैं और इसके बाद यहाँ अपना ई मेल एड्रेस यानी कोई भी आपका ई मेल एड्रेस हो इकबाल ख़ान आ, बुनेर एट द रेट जी मेल डॉट इस तरह आपका जो भी ईमेल एड्रेस हो वो आप यहाँ लिख सकते हैं इसके बाद आपने यहाँ अपना पासवर्ड देना है तो कोई भी पासवर्ड आप देने से पहले ये ज़रूर जहन में रखें कि ये पासवर्ड आपको हमेशा के लिए याद रखना पड़ेगा क्योंकि अगर आप ये भूल जाते हैं तो आप के पी पी एस सी की वेबसाइट पर फिर लॉगिन नहीं कर सकते और इसके लिए आपको बड़ी मुश्किल पेश आ सकती है तो दोस्तों मैंने पहले से यहाँ अपना एक लॉगिन बनाया हुआ है इसके बाद कोई भी स्टेप नहीं करना बस यहाँ प्रेस करना है मैंने पहले से आप लोगों की आसानी के लिए और टाइम बचाने के लिए मैंने एक लॉगिन बनाया हुआ है मैंने एक फ़र्जी शनाख्ती नंबर के ज़रिए यहाँ एक अपना एक लॉगिन बनाया हुआ है तो मैं इसको इंटर करता हूँ और आपको बाकी तरीक़ा सिखाता हूँ तो दोस्तों यहाँ आपने क्या करना है आगे आपने यहाँ ये यह आपका जो अकाउंट है वो ओपन हो गया अब आपने यहाँ क्लिक करना है अपडेट प्रोफाइल में आपका वक्त ज़्यादा नहीं जाया करूंगा आपको जल्दी से जल्दी सारे स्टिप्स बता बताने जा रहा हूँ दोस्तों यहाँ मैंने एक फर्जी नाम लिखा हुआ है शाहिद खान इसके बाद आपने फादर नाम भी लिखना है फादर जो के जो है कहे हमीद ख़ान कोई भी नाम आप यहाँ लिख सकते हैं जो भी आपके वाले साहब का नाम हो इसके बाद आपकी आपका जो जेंडर हो आ, मैं मेल से लिख करता हूँ शराख्त कार्ड नंबर पहले से लिखा हुआ है एड्रेस जो भी आपका एड्रेस है जैसे कि मैं लिख देता हूँ विलेज कोट कले पोस्ट ऑफिस पीर बाबा तहसील डगर डिस्ट्रिक्ट बुनेर जो भी आपका परमानेंट एड्रेस हो वो आप यहाँ लिख सकते हैं इसको कॉपी करके आप प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस दोनों को सेम लिख सकते हैं इसके बाद आपने क्या करना है अपना मोबाइल नंबर लिख देना है जो भी आपका मोबाइल नंबर हो अगर आपके पास दूसरा नंबर हो तो वो भी आप यहाँ लिख सकते हैं इसके बाद दोस्तों जो कोई भी जो आपका नंबर हो वो आप यहाँ लिख सकते हैं मैं फर्जी नंबर लिख रहा हूँ दोस्तों आ, तो आ, सिर्फ फॉर्म भरने के लिए दोस्तों इसके बाद आपने यह क्या करना है अपना ई एड्रेस जो आपने पहले से दिया हुआ था जो मैंने यहाँ ये एड्रेस दिया था वो अभी यहाँ आ गया है अगर आप मुस्लिम हो तो आप यहाँ अपने मुस्लिम सेलेक्ट कीजिए या अगर आप कोई और मज़हब से ताल्लुक रखते हो तो आप यहाँ अपना मज़हब सेलेक्ट कर सकते हैं दोस्तों इसके बाद है हिफ़ कुरान अगर आपने कुरान हिफ़ किया है तो आप यस क्लिक कीजिए वरना आप नो ही क्लिक कर दीजिए इसके बाद दोस्तों आप अब यहाँ अपना डेट ऑफ बर्थ लिखिए एक एक उन्नीस सौ इक्यानवे कोई भी आपका डेट ऑफ़ बर्थ हो आप यहाँ लिख सकते हैं दोस्तों इसके बाद आपका जिला यू कैन एडिट डिस्ट्रिक्ट इन फ्यूचर तो आप यहाँ अपना अपने ज़िले का आ, जो सिलेक्शन है वो आ, इंतहाई आ, सोच समझ के कीजिए ताकि आपको मुस्तकबिल में कोई मुश्किल ना पेश आए क्योंकि ये बाद में आप एडिट नहीं कर सकते दोस्तों इसके बाद आपने अपना जोन सेलेक्ट करना है तो आपका आपका ताल्लुक किसी भी जोन से हो आप यहाँ सेलेक्ट कर दीजिए मैं जोन थ्री सेलेक्ट करता हूँ क्योंकि बुनेर जोन थ्री में आता है दोस्तों इसके बाद नेशनलिटी तो लाजमन हम पाकिस्तानी है मैं पाकिस्तानी ही सिलेक्ट करता हूँ इसके बाद प्लेस तो बुनेर जो भी आपके जिले का नाम हो वो आप यहाँ लिख सकते हैं इनका सब बैकवर्ड बैक एरिया मैं आपका एरिया तो जो भी एरिया बैकवर्ड में आते हैं वो आप यहाँ उनका उनके नाम से लिख लिख सकते हैं इसके बाद फादर आक्योपेशन तो आपके वाल जो भी काम करते हो वो आप यहाँ लिख सकते हैं मैंने यहाँ आपके सामने बहुत सारी जो प्रोपेशन है वो आ रही है मैं इसमें से एक से करता हूँ चलिए मैं टीचर सेलेक्ट करता हूँ आप फार्मर कोई भी जो पेशा हो वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं बिजनेस मैन वगैरह जो भी आप लिखना चाहते हो इसके बाद दोस्तों है डू यू हैव एनी फिजिकल डिसबिलिटी अगर आप में को आपको कोई माजूरी है तो आप वो यहाँ यस क्लिक करके ये सेलेक्ट कर सकते हैं नेचर ऑफ डिसेबिलिटी अगर आप यस सेलेक्ट करेंगे तो आपने यहाँ अपनी डिसेबिलिटी को आ, भी जाहिर करना है जैसे कि मैं लिख देता हूँ लेग प्रॉब्लम या कुछ भी इस तरह का आप जो भी आपका प्रॉब्लम हो वो आप यहाँ लिख सकते हैं लेकिन मैं ये यह यहाँ नो सेलेक्ट करता हूँ दोस्तों यहाँ फिर नो के बाद यहाँ कुछ लिखना नहीं पड़ेगा डेट ऑफ मैरिज ये मेरिड फीमेल कैंडिडेट्स जो भी फीमेल कैंडिडेट्स है अगर वो मैरिड हो तो अब वो अपनी यहाँ डेटा लिख सकते हैं जोन आप योर हस्बैंड अपनी हस, अपने हस्बैंड का जो, जो जोन है वो आप यहाँ लिख सकते हैं तो चलिए मैं इसको छोड़ देता हूँ क्योंकि मैंने ऊपर मेल सेलेक्ट किया हुआ है दोस्तों इसके बाद है एग्ज़ाम सेंटर तो आप यहाँ अपना एग्ज़ाम सेंटर लिख सकते हैं दोस्तों आप देख रहे हैं एबटाबाद बनू डिया खान कोहाड़ मदान पिशावर सवाद तो इनमें से जो भी आपको नज़दीक पड़ता हो वो आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं मैं सवात सेलेक्ट करता हूँ क्योंकि ये हमें नज़दीक पड़ता है मैं एक फ़र्जी प्रोफाइल डेटा तैयार कर रहा हूँ लेकिन मैं आपको चीज़ें इसलिए सब तफसील से बता रहा हूँ ताकि आपको आइंदा कोई भी मसला ना हो दोस्तों इसके बाद है और डिटेल्स आपकी इन अगर आप बाहर ममालिक गए हो तो आप उनकी डेटा यहाँ लिख सकते हैं इसके बाद स्पोर्ट्स और हॉबीज़ और इसके बाद रिसर्च वर्क एंड पब्लिकेशन अगर आपने कोई रिसर्च और पब्लिकेशन की हो कोई बुक वगैरह कोई पब्लिकेशन आपने की हो तो वो आप यहाँ लिख सकते हैं दोस्तों इसके बाद है हैवर बिन रिमोट प्रोग्राम सर्विस सेंटर फेडरल और प्रोवेशनल गोरमेंट अगर आपको कोई भी किसी भी इदारे प्रोवेशनल या फेडरल में आपने काम का, किया हो और उस वहाँ से आपको डिसमिस किया गया हो तो आपने यहाँ नो सिलेक्ट करना है दोस्तों ये चीज़ें आप खाली भी छोड़ सकते हैं कोई डेटा लिखने की ज़रूरत नहीं दोस्तों में अपडेट प्रोपायर पर क्लिक करता हूँ यहाँ लीजिए दोस्तों यहाँ एक प्रॉब्लम आ गया है ए, मैंने नंबर थोड़ा सा कम लिखा हुआ है शायद यहाँ एक नंबर कम है मैंने आपको कहा यह कोई एक फर्जी नंबर है तो मुझे पता नहीं यह इसमें कोई नंबर इंसान मुझसे रह गया था तो दोस्तों मैं अभी इसको दोबारा ट्राई करता हूँ लीजिए दोस्तों ये अभी फॉरवर्ड हो रहा है तो आपने अपने जो नंबर है वो बिल्कुल ठीक तरह से लिखने हैं दोस्तों ये प्रोफाइल अब अपडेट हो गया है इसके बाद मैंने क्या करना है मैंने इसमें अपनी जो एजुकेशन है वो ऐड करनी है तो ऐड एजुकेशन बटन पे जो यहाँ है आपने यहाँ क्लिक करना है दोस्तों इसके बाद आपके सामने इस तरह का एक पेज आ गया है यहाँ आपने बेतरतीब मेट्रिक से लेके ऊपर जितनी भी आपकी तालीम हो वो आपने यहाँ फिल करनी है दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं मेट्रिकुलेशन इंटरमीडिएट और बहुत सारी और जो डिग्रीज़ है डिप्लोमाज है सबकी डिटेल्स आपको यहाँ मिल जाती है तो आपने अपनी जो पहले मैं सेलेक्ट करता हूँ आपको सिर्फ तरीका सीखाता हूँ क्योंकि वीडियो की लिंक जो है बहुत ज़्यादा बढ़ रही है दोस्तों ये जो है मेट्रिकुलेशन आपने यहाँ क्या करना है अपनी जो डी है या आपकी जो आपका जो सर्टिफिकेट है दसवीं का या मैट्रिक का वहाँ से आपको ये डेट मिल जाती है एक हम अप्रैल को हमारी क्लासेस शुरू होते हैं तो मैं एक अप्रैल और जा, जब जिस तारीख को भी जिस ईयर में आपने भी आ, मेट्रिक किया हो वो आप यहाँ लिख सकते हैं मैं यहाँ लिख देता हूँ 2004 ठीक है दोस्तों इसके बाद आपने यहाँ क्या करना है आपने अपना बोर्ड सेलेक्ट करना है जैसा कि मैं آ, स्वाद बोर्ड से मैंने अपना एफ एस मैट्रिक पास किया है तो मैं यहाँ स्वाद बोर्ड सेलेक्ट करता हूँ आपका जो भी बोर्ड हो वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं इसके बाद दोस्तों मैट्रिक में आपने जो मार्क्स ऑप्टेंड किए हैं वो आप यहाँ लिख सकते हैं जैसे कि मैं एक नंबर लिख देता हूँ सिक्स तो टू नाइन इसके बाद आपके जो टोटल नंबर्स बनते हैं अगर आपके नंबर्स ग्यारह सौ है तो आप ग्यारह सौ लिखिए अगर आपके नंबर एक हज़ार पचास है तो ये भी लिख सकता है और अगर आपके नंबर आठ सौ पचास जो कि पुराने नंबर्स थे वो आप लिख सकते हैं चलिए दोस्तों मैं ग्यारह सौ ही लिख देता हूँ इसके बाद दोस्तों आपकी जो डिवीज़न बनती है वो आप यहाँ लिख सकते हैं मैं आ, सेकेंड डिवीज़न लिख देता हूँ इसके बाद आपका जो ग्रेड है आ, वो भी आप यहाँ लिख सकते हैं दोस्तों ग्रेड कैलकुलेशन का तरीका भी आपको आ, आना चाहिए आ, जो कि आपकी डी में लिखा हुआ है ग्रेड ए बी सी डी ई जो भी आपका ग्रेड हो वो आप यहाँ लिख सकते हैं दोस्तों इसके बाद आपकी जो बोर्ड में पोजीशन है वो आप यहाँ लिख सकते हैं दोस्तों तो अगर आपकी इन तीन पोजीशन में कोई भी नहीं हो जो कि ज़्यादातर नहीं होती तो आप यहाँ अदर पोजीशन सेलेक्ट कर सकते हैं दोस्तों मैंने ये क्लिक कर दिया जो मैं आपका टाइम ज्यादा नहीं लूंगा तो आप अगर और भी आप ये मैं क्लिक करता हूं दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं आपकी जो क्वालिफिकेशन है मैट्रिक तक वो आ गई अगर आपने और भी ऐड करने हो तो आप यहां इस तरह से क्लिक कर सकते हैं जो कि इंटरमीडिएट इसके बाद बी बैचलर और कोई भी डिग्री मास्टर आ, बहुत सारी डिप्लोमा है आप देख सकते हैं बहुत सारी डिग्रीज हैं तो आप सब में से जो भी आपने किया हो वो सिलेक्ट कर सकते हैं मैं और नहीं करता ताकि हमारा टाइम बच जाए दोस्तों ये आप देख सकते हैं तो मैं इसको यही छोड़ देता हूँ इसके बाद हम क्लिक करते हैं एक्सपीरियंस पर दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ अगर आपने कोई भी जॉब किया हो गोरमेंट इदारे में या प्राइवेट इदारे में तो वो उसकी जो आ, उसका जो डेटा है आ, वो आप यहाँ लिख सकते हैं जिस तारीख से भी आपने जॉब शुरू किया हो उसका तारीख यहाँ लिखें और जहाँ जब आपने फिनिश किया हो तो आप यहाँ लिख सकते हैं अगर आप स्टिल भी उस जॉब पे हो तो आप यहाँ क्लिक कर सकते हैं तो ये लीजिए दोस्तों ये खाना जो है ये ये इसमें इंट्री बंद हो गई क्योंकि ये अभी भी आपकी जो कंटिन्यूटी है वो शो कर रहा है दोस्तों मैं इसको आ, क्लिक करता हूँ और यहाँ आपने अपना एम्प्लॉयर का नाम लिख देना है दोस्तों आप देख सकते हैं अगर आप एजुकेशन डिपार्टमेंट में काम कर चुके हो तो आप एजुकेशन लिख सकते हैं रिमान मेडिकल इंस्टीट्यूट ये आप जो जिस भी इदारे में आप काम कर चुके हो वो इदारे का नाम आप यहाँ लिख सकते हैं इसके बाद दोस्तों पोस्ट जिस पोस्ट पे आपने काम किया हो दोस्तों आप देख सकते हैं ये मैंने पहले से बहुत से लोगों के लिए अप्लाई की हुई है तो उनके उनका जो डेटा है वो यहाँ सेव हो गया है दोस्तों आप देख सकते हैं मैं यहाँ कोई भी अगर मेडिकल ऑफिसर जो कि एक, एक एम बी डॉक्टर ही लिख सकता है या सी टी स्कूल टीचर वगैरह वगैरह आप देख सकते हैं बहुत सारी चीजें जो आप जिस पोस्ट पे भी आपने काम किया हो वो आप यहाँ लिख सकते हैं दोस्तों तो मैं इसको वैसे ही छोड़ देता हूं क्योंकि मुझे इसमें एक्सपीरियंस ऐड नहीं करना इसके बाद दोस्तों मैं पिक्चर पेज चला जाता हूं तो आपने यहां क्या करना है आपने यहां एक फोटो अपलोड करना है अपना अपलोड पिक्चर इन जे पी जी फॉर्मेट एंड लेस देन फोर्टी के बी तो आपने एक फ़ोटो को जो कि चालीस के बी सी जिसका साइज़ कम हो उसको अपलोड करना है दोस्तों आपने इस साइज़ को कैसे मेंटेन करना है आप मोबाइल में भी कर सकते हैं लेकिन अगर आपके पास कंप्यूटर में फ़ोटोशॉप है तो वो आप उसके ज़रिए आप फोटो इस तरह से बना सकते हैं दोस्तों मैं एक फ़ोटो सेलेक्ट करता हूँ ये लीजिए दोस्तों ये फोटो मैंने सेलेक्ट किया और अब मैं इसको अपलोड करता हूं ये लीजिए दोस्तों ये फोटो अपलोड हो गया ये एक मेरे कस्टमर का है तो दोस्तों ये फोटो का, का काम हो गया अब आपने क्या करना है अप्लाई फॉर पोस्ट इस बटन पे आपने क्लिक करना है लीजिए दोस्तों यहां आपके सामने जो अप्लाई का जो सेक्शन है वो खुल गया है यहाँ आपने अपनी जो एडवर्टाइज सीरियल नंबर यहाँ वो आपने सेलेक्ट करना है जैसे ही आप ये सेलेक्ट करते हैं इसके अभी इसमें एक सिर्फ एक ही जॉब अनाउंस हुई है तो आप यहाँ जो भी आपकी एडवर्टाइजमेंट हो जो जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ इस तरह के एक लंबी सी लिस्ट ओपन हो जाएगी जितने भी जॉब्स उस वक्त उस एडवर्टाइजमेंट में अनाउंस की गई हो वो सब आपके सामने जो डेटा है उसका कुल जाएगा दोस्तों अभी सिर्फ ये है तहसीलदार नायब तहसीलदार इसके इसका जुटा है एडवर्टाइजमेंट हो चुकी है तो दोस्तों मैं यहाँ क्लिक करता हूँ इसके बाद आपने यहाँ से सेलेक्ट करना है कि आपने पैसे किस सर्विस के ज़रिए भेजनी है तो आपने जो भी सर्विस हो आप यहाँ क्लिक कर सकते हैं मैं इजी पैसा क्लिक करता हूँ इसके बाद आ, जब आप शॉप पे जाके अपनी अपनी पैसे जो दुकानदार को देके जमा करते हैं तो इसके बदले आपको एक ट्रांजैक्शन आईडी मिल जाती है तो उस आईडी को जो इस तरह की लगभग होगी अगर आप आ, तो आपने जो भी आईडी आपने आपको दिया गया हो मैं चलिए मैं एक रॉन्ग आईडी सेलेक्ट करता हूँ क्योंकि मेरे पास तो एक आई है नहीं तो आपने यहाँ अपनी जो आई है वो आपने यहाँ लिखना है इसके बाद सब ये सब चीज़ें आपने यस इस पर रखनी है और इसके बाद आपने अप्लाई यस आई एक्सेप्ट द दबाव स्टेटमेंट तो दोस्तों आपने इस बटन पे क्लिक करना है दोस्तों मैं क्लिक करता हूँ कि ये मुझे क्या रिजल्ट अभी मिलता है यू आर अप्लाइंग विद लेस आर नो एजुकेशन काइनली एड एजुकेशन एंड देन अप्लाई दोस्तों जैसा कि मैंने आपको कहा आप अपनी पूरी एजुकेशन यहाँ आ, फिल की कीजिए ताकि आपका प्रोफाइल अच्छी तरह से बन जाए तभी आप यहाँ अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों तो यह था सारा तरीक़ा अप्लाई करने का इसके बाद आपकी अप्लाई हो जाती है तो आपने अपने एजुकेशन एरिया कंप्लीट करना है और सब चीज़ें फ़िल करने के बाद आपकी अप्लाई इस तरह से हो जाती है दोस्तों फिर भी अगर आपको कोई मसला हो तो आप मुझे कमेंट के ज़रिए बता सकते हैं मैं आपकी कोशिश करूँगा आपकी अच्छी तरह से रहनुमाई हो सके तो दोस्तों ये थी वीडियो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कीजिए और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब